दुनिया की सबसे महंगी एक्सपेंसिव हाई स्पीड कार के बारे में शायद ही सुना हो। आप सोच रहे होंगे रोल्स रॉयस या बुगाटी। नहीं भाई, इससे भी खतरनाक। उसको जानने से पहले लाइक सब्सक्राइब कर दो। का नाम है कोएनिग्सैग जिस्को, जो अपने प्राइस के साथ अपने क्वालिटी से भी जाना जाता है। इसमें है 1280 हॉर्स पावर के गोसा लाइन के लिए एंड 1600 हॉर्स पावर के बाईफील्ड, जो 62 से 100 किलोमीटर सिर्फ 2.5 सेकंड में एंड 5.5 सेकंड में तो 200 किलोमीटर। एंड इसका हाई स्पीड है 310 किलोमीटर। इसके साथ में इसका प्राइस 32 करोड़ एंड इंडिया में इसका 62 से 72 करोड़। आप सोच भी नहीं सकते खरीदने के लिए।